हाँ भी मुंडिया पहुँच करा आई नहीं गल बननी ये तो हुण तुरना पैना। आजा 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 आ दे आए है मारी हिम्मत भी मुंडे ने। आए है मोबाइल लाइक करता है आपदा अजे बटन नहीं दबने आउंदे इहनूं। मुमताज मुमताज हाय हाय आजा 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 उरे नू आजा उरे नू आजा उरे नू आजा उरे नू आजा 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 हाय हाय आ गया आ गया आ गया भी आ गया आ गया आए है पहुँच गया भी मुंडा पहुँच गया। चक लिया बई खिलौना है ये होर आ गया भी आ गया अगे नू। वाह बल्ले शेरा तेरे हिम्मत मारिया कर भी मारदा है तो मुंडा साडा है। ये सारा हैगा हाँ 6 महीने का होने वाला तो माड़ा माटी ट्राई करता है रोन दी लग्या है अज सवेरे सवेरे ही इन्ना मैं चलो भाई वीडियो बना ली मुंडे की नाले थोनों दिखाई। हाँ जी सो आ लिया आप समान है जी ग्रोसरी करके आया सीगा ते देख लो है कदे इन्नी छेती बाल्टियां धोते होंगे लिया के जरी धोते हैं तद ना धोते गुनगुना पानी आ मिठा सोडा है जी तो मिठा सोडा थोड़ा जिहा पा के कहते 10-15 मिनट रखना पैंदा इन्हां ते तुसीं वैसे कहते जी गुनगुने पानी च रख ज़्यादा टाइम रखना पैंदा पर मिठे सोडे ना पा के रखिया होवे तां कहते जी 99% तक 90 ਤੋਂ 99% तक कहते जी कीटाणु मर जाते हैं जी। तो सो ये करोना करके एहतियात वरतना पैंदा है जी। तो आ देख लो हूँ कदे नहीं सी इवें धोते होने किसी ने भी मेरे हिसाब नाल जिन्हें जिन्हें धोते आ या जिवें जो भी इदां करता है वो कमेंट में दस सकता है जी। तो बाकी मैं बाहर देखदा मैं वैसे तो अज पाने सीगे दूजे गारबेज दे बैगां दे विच कूड़ा पाउणा सी देखदा मैं बाहर जाके किवें माहौल। लो जी गवांढियां ने तो भर के रखते बैग अपनी वारी नूं गले हो गए। कल मीह पै गया सी चौं हाँ मेरी बैक लेना जी तो कल मीह पै गया इस करके अपने वाले भाई रह गए। तो आ हैगी अपनी सड़क जाती है एक मेन सड़क कह दी आपां जित्थों दी ट्रैफिक जांदा बाकी घरां नूं जांदियां ने सड़कां है जी साइड तो दी। तीन दिन बाद का फर्क तो देख लो तीजा दिन अज सफाई की नूं अरे भाई माड़ी जी झलकन लग गई है इत्थे भी देख लो जी सारी आलमोस्ट। तो इत्थे तो चलो आप लाउणी पाड़ी आ ये तो अपन हैगा पट्टना पैना सारी लियाने कल नूं कही नवीं वो भी कही भी नवीं लियाउण वाली तो नहीं तो संद टुट जाते इत्थे बाला वधिया लोहा नहीं हुंदा। मैं पिछली वीडियो दिखाया सीगा खुरपी का की हाल होया। तो आ लो जी मैं बैग तो ले आया पर मैनूं लगता नहीं मेरे तो पैणगे क्योंकि गिले अंब पत्ते देखदा मैं चैक करदा शायद गिले आ। तो हवा भी देखो नेरी चलदी हिलदा ना दरख्त बदल होए पे ने चिट्टे चिट्टे बदल जमा ही नहीं बिच दी सूरज देखदा कोई उम्मीद नहीं सी सवेरे जिवें धुप्प निकली पूरी वधिया। तो हुण देख लो की हाल आ देख लो जी कल की सी सफाई तो
सफाई की आ देख लो, पत्ता ही पत्ते होए पे आ दोबारे पै गया खलारा। सवेर करके कल नूं दोबारे सारा कुछ इकट्ठा करना पैना, सारा कुछ इकट्ठा करूँगा। हाँ देख लो है जी इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर, फिर भी पता लगता बई इंडिया के सफाई हुई हुई है जी। नेरी देख लो फुल चलती है। जी आ देख लो गड्डियाँ तो हवा भी फुल आ चक्को, हवा कहती मैं ही हाँ। खड़ियाँ गड्डियाँ देखिया जी लैनों लैन, दरख्त के थल्ले देख लो किन्ना वो होया पिया वा, पोली मिट्टी हुई पई है ते सारा घाह मरिया पिया। है जी होर वीडियो लई लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो तो बैल आइकॉन का बटन दबाओ। धन्नवाद तुहाडा जी है जी। तो होर वीडियो मैं बनाया करूँगा जी रोज़, आलमोस्ट जितों तक हो सकिया, जो भी टाइम लग्या रोज़ बनाया करूँगा। धन्नवाद तुहाडा जी सारिਆਂ ਦਾ, थैंक यू।